हेलो नमस्कार दोस्तों मैं हूं अमन और आप देख रहे हैं मेरा चैनल इंडियन स्टडी टीवी। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा जैसे कि आपको खांसी हो जाता है, आपको जुकाम हो जाता है, तो आप घर पर ही अपना इलाज कैसे कर सकते हैं। दोस्तों पहले ज़माने में कोई मेडिकल तो थे नहीं, ना ही अंग्रेज़ी दवाइयाँ थी दोस्तों। तो पहले ज़माने के लोग आयुर्वेदिक का सहारा लेकर के ही अपना इलाज कर लेते थे दोस्तों। अपने देश में इतनी सारी जड़ी बूटियाँ पाई जाती हैं कि दोस्तों कोई भी अंग्रेजी दवाई खाने की ज़रूरत नहीं है, उससे ही आयुर्वेदिक का सहारा लेकर के ही आप अपना इलाज कर सकते हैं। ये जो ग्रैंड फादर हैं वो हैं एक आयुर्वेदिक वैद्य, तो मैंने उनसे जानकारी ली है कैसे खांसी तथा जुकाम से छुटकारा पा सकते हैं आप लोग। दोस्तों जो अपना आयुर्वेदिक है वो विलुप्त होता जा रहा है, तो मैंने सोचा क्यों ना नेट के थ्रू सारे देशवासियों को इसके बारे में बताया जाए, जिससे कि वो बिना पैसे के ही घर पर इलाज अच्छा कर सकें और हमेशा हमेशा के लिए इन बीमारियों से छुटकारा पा सकें। जिससे कि पूरे इंडिया में जो भी अंग्रेजी दवाइयों को खाते हैं वो इनसे बच कर के आयुर्वेदिक का सहारा लेकर के अपना इलाज कर सकें, वो भी घर पर। दोस्तों आपका रुपये भी बचेगा और आप अपना इलाज बढ़िया से कर सकते हैं। दोस्तों जो आयुर्वेदिक का इलाज होता है वो जड़ से बीमारी को मार देता है, और जो अंग्रेजी दवाइयों का इलाज होता है उससे आप बार बार वही बीमारियां फिर आ जाती हैं शरीर में। तो दोस्तों आज जान लेते हैं खांसी और जुकाम को कैसे जड़ से हटाएं। दोस्तों आपने अमरूद का पेड़ तो देखा ही होगा। अमरूद के पेड़ की आपको छोटी छोटी पत्तियां लेनी है, जो छोटी छोटी होती हैं उनको आप एक मुट्ठी लेकर के एक भगोना लीजिए, उसमें आप पानी को गर्म कीजिए। पहले आपको उस पानी गर्म में वो पत्तियां डाल देनी है और एक चम्मच आप नमक को डाल दीजिए। दोस्तों उसको अच्छे से गर्म कर लीजिए। जब वो अच्छे से गर्म हो जाए तो काढ़ा बन जाता है, काला काला हो जाता है दोस्तों, तो उसको आपको पीना है दोस्तों। इससे आपका फ्री में इलाज भी हो जाता है। अब आपको डिसाइड करना है आपको अंग्रेजी दवाइयाँ खानी है जिससे कि बार बार होता रहता है आपको खांसी तथा जुकाम, या फिर आपको आयुर्वेदिक का इलाज लेकर के आपको हमेशा हमेशा के लिए इन बीमारियों से छुटकारा पाना है। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगे नीचे कमेंट करके अवश्य बताना। और दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।